दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में इस स्पीकर के अंदर और इस स्पीकर के अंदर आवाज़ नहीं आ रही है, तो आज इसका सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूं। आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ओपन करने की आवश्यकता नहीं है। इसको कई लोग कहते हैं खोलेंगे हम उसके बाद ठीक करेंगे, ठीक है? नहीं दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ इसलिए कम हो जाती है क्योंकि यहाँ पर जो स्पीकर हैं, इनके अंदर जो रेता है या फिर जो डस्ट है, धूल मिट्टी है, वो इनके अंदर यहाँ पर चली जाती है। तो इसको किस तरीके से आप लोग साफ करने वाले हो अपने घर पर, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। और आपको मोबाइल फोन ओपन करने की आवश्यकता नहीं है और तो और कोई पैसे देने की आवश्यकता भी नहीं है, ठीक है? बिल्कुल फ्री में आप लोग अपने मोबाइल फोन की आवाज को बढ़ा सकते हो। लेकिन आपके मोबाइल फोन में आवाज आनी चाहिए। ये नहीं है कि आपका मोबाइल फोन गिर गया है, पानी में गिर गया है और उसमें से बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रही है, तो दोस्तों आपके जो स्पीकर है वो खराब हो चुके हैं। आपके मोबाइल फोन में थोड़ी बहुत आवाज आ रही है तो आप लोग इसको ठीक कर सकते हो, अपनी आवाज को बढ़ा सकते हो, अपने मोबाइल फोन की आवाज को। मैंने खुद अपने इस मोबाइल फोन में इस तरीके का इस्तेमाल किया है और मुझे इससे थोड़ा बहुत फायदा हुआ, इसलिए मैं आज आपको ये बात बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। अब आपका मोबाइल फोन किस कंपनी का है ये बात आपको देख लेनी है। जैसे मेरा तो रेडमी का है, ठीक है? तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लिखना होगा इस तरीके से, स्पीकर लिखना है आपको, ठीक है? अगर आप लोग स्पीकर सर्च करोगे तो आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा क्लियर स्पीक, ठीक है? तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा और इसको आपको चला देना है, ठीक है? इसको आपको 2 से 5 बार के लिए चलाना है, जिससे आपके जो मोबाइल फोन है उसके अंदर जो गंदगी है वो बाहर निकल आएगी। अब अगर आपके मोबाइल फोन ये ऑप्शन नहीं है, एक बार मैं इसको चला लेता हूँ। अब आपको इसे 2 से 3 बार चलाना है और उसके बाद आपके मोबाइल फोन में आवाज है वो बढ़ जाएगी। इसके अलावा एक बात और बता देता हूँ, अगर आपके मोबाइल फोन में ये ऑप्शन नहीं है, ठीक है, ये तो रेडमी का है, लेकिन आपके मोबाइल फोन में ये ऑप्शन शायद मिलेगा नहीं, तो आपको अपना यूट्यूब ओपन करना है। मैं एक तरीका बताने जा रहा हूँ एंड 100% ये तरीका आपका काम करने वाला है। तो सर्च में आपको क्या लिखना है, स्पीकर क्लियर टेस्ट। आपको ये लिखना है स्पीकर क्लियर टेस्ट। इतना लिखने के बाद आपके सामने वीडियो आ जाएगी। यहाँ पर आपको लंबी वीडियो देखनी है, ठीक है? देखो, इनमें से आप लोग कोई भी वीडियो चला सकते हो, तो मैं ये थोड़ी सी लंबी वीडियो है, इसको चला लेता हूँ। अब आप देखना, अपनी आवाज सबसे पहले पूरी कर लेना। उसके बाद कुछ इस तरीके से ये वीडियो है ना कंप्लीट होगी, ठीक है? तो जैसे जैसे ये कंप्लीट होगी तो आपकी जो स्पीकर के अंदर गंदगी है, जो खराब हो चुका है आपका स्पीकर, वो चल जाएगा, ठीक है? अगर आपका स्पीकर या आपका मोबाइल फ़ोन पानी में चला गया है तो भी ये वीडियो काम करने वाली है। और अगर आप लोग आवाज़ बढ़ाना चाहते हो अपने स्पीकर की तो भी ये वीडियो काम करने वाली है। दोस्तों, वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। कमेंट में बताओ आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ या नहीं हुआ। ये कुछ सेटिंग थी, इनको करने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर है उसकी आवाज़ 100% बढ़ जाएगी। इसके अलावा कुछ ऐसी एप्लीकेशन भी आती हैं जिनसे आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन की जो आवाज़ है उसको बढ़ा सकते हो, ठीक है? वो किसी और वीडियो में बात करने वाले हैं हम।